राधे राधे। आज सकाल सकाल दुटा पार्सल पलि आसाला आर कौन अच्छे से लास्ट देखिए। देन तापर एपटे गाधे ठाकुर भोग लगे चली दीपर खाଇବା बनवा को। तो आज बन पालंग तरकारी। पूर्व भिडियो देखी पालंग चकुली। जो मैंने से भिडियो देखी ना मो चैनल को जाके चेक करेंगे। तो ये पालंग तरकारी रेडी कलापर एपटे कलरा भाजी देती। एपटे लाडू को देख जिते मामा मामा कहूँ से कौन कह शुणु। लगुच मामा पसंद नुहे। देन ऊपर आसी खावाई छतुआ सरी जाता प्रस्तुति करदेली। एवं लास्ट देखो पार्सल कौन आसा पानी पिया बोतल से प्लास्टिक रे पिउथला। तो एथर मु स्टील मगेची। तो नेक्स्ट पार्सल थिला ए ड्रेसटा। आपण माने कमेंट रे कहिबे ए ड्रेसटा केमती हेइची। तो से पर्यंत रहुची देखा आउट ब्लॉग रे टाटा।